अस्सलामुअलैकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और बहुत खुश होंगे। इनकी वजूहात यही है कि हमारे बच्चे नॉर्मल रूटीन की तरह और हम भी नॉर्मल रूटीन की तरह वही ठंडा खट्टा आइसक्रीम और ऐसी चीज़ों का इस्तेमाल कर रहे होते हैं जो रोज़मर्रा जो हर मंथ में हम ऐसी नॉर्मली इस्तेमाल करते हैं। जैसे आइसक्रीम खा रहे हैं और इसकी वजह से हमारा गला ख़राब हो जाता है, ठंडा पानी पी रहे हैं उसकी वजह से गला ख़राब हो जाता है। कुछ लोगों को बहुत आदत होती है सर्दी हो या गर्मी हो ठंडा पानी ही पीते हैं, तो उस वजह से भी गले ख़राब हो जाते हैं हमारे। हमें कंजक्शन हो जाता है, हमें ज़ुकाम हो जाता है, हमें इस तरीके की वजूहात रहती हैं। और बच्चों पे भी हम ज़्यादा फोकस नहीं करते हैं, नॉर्मल रूटीन की तरह बच्चे चल रहे होते हैं हमारे। बस हम कहते हैं कि हमने कपड़े पहना दिए मोटे, हमने स्वेटर जर्सी जैकेट सब पहना दिए, अब हमारे बच्चे बीमार नहीं होंगे। तो ये बिल्कुल गलत है, ऐसा कुछ भी नहीं होता। आपको प्रॉपर केयर करनी पड़ती है। ये मंथ ही कुछ इस तरीके के होते हैं, विंटर्स होते ही ऐसे हैं कि हमें इसमें अपना बहुत सा ख्याल रखना होता है कि अगर हम बीमार हो जाते हैं तो इससे बहुत से लोगों को फ़र्क पड़ता है, हमारी फैमिली को फ़र्क पड़ता है। हमारे बीमार होने से बहुत से लोग बीमार भी हो सकते हैं, इससे हमारे बच्चों पे भी असर होता है और हमारे बच्चे भी बीमार होते हैं। तो ये फ्लू तो एक ऐसी चीज़ है कि एक को फ्लू लगा तो उससे पूरे घर को फ्लू हो जाता है, इसलिए तो इसका बहुत ख्याल रखना चाहिए। आजकल वैसे भी कोविड की वजह से इन चीज़ों का ख्याल करना चाहिए। तो मैं आपके साथ एक छोटी सी रेमेडी शेयर करूँगी, दो जो आप अपने बच्चों पे इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं ख़ुद भी अपने बच्चों को ये सर्दियों में इस्तेमाल करवाती हूँ और इससे मेरे बच्चे बिल्कुल ठीक रहते हैं, बिल्कुल बीमार नहीं होते, ज़्यादा परेशानी नहीं होती। और अगर मसला हो भी जाए कफ़ वगैरह का तो मैं उनको अगर रात में दे के सुलाती हूँ तो सुबह तक मेरे बच्चे माशाल्लाह बिल्कुल ठीक होते हैं। तो ये मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगी कि आपको भी इससे फ़ायदा हो जैसे कि मैं फ़ायदा हासिल कर रही हूँ। अब है ये कोल्ड फ्लू कफ चेस्ट इन्फेक्शन इन सब चीज़ों के लिए बहुत अच्छा है। आपका बच्चा सर्दी में बिल्कुल बीमार नहीं होगा, विंटर्स बहुत अच्छे गुजरेंगे। तो अब इसके जो इंग्रेडिएंट है वो मैं आपके साथ शेयर करूँगी। 1 कप सरसों का तेल, 1 कप लेना है आपने सरसों का तेल। 4 से 5 लहसुन के जवे, मतलब कि लहसुन के टुकड़े आपने 4 से 5 लेने हैं, छिलके समेत लेने हैं। इनको पकाकर छान लें। 1 टीस्पून अजवाइन भी डालनी है आपने इसमें। इनको पकाकर छान लें और छानने के बाद आपने बच्चों की पसलियों पे सीने पे नीम गर्म जब भी लगाना है आपने इसको हल्का सा नीम गर्म रखना है। बच्चों की पसलियों पे, सीने पे, कमर पे, पाँव के तलों के नीचे, मतलब कि पाँव के नीचे लगाना है। और इन सब चीज़ों को कवर कर देना, मतलब कि आप कोई मोटा सा स्वेटर पहना दें बच्चे को और सॉक्स पहना दें, इससे कवर करके रखना है कि आपके बच्चे को गर्माइश लगे, पसीना आए हल्का फुल्का, तो उससे आपके बच्चे इंशाल्लाह ठीक हो जाएंगे, बीमार नहीं होंगे, सर्दियाँ बहुत अच्छी गुजरेंगी। तो अब ये रेमेडी के साथ अब मैं सेकंड रेमेडी ये शेयर करती हूँ कि अगर आप चाहें तो इसको पूरा मैं तो पूरा विंटर बना के रख लेती हूँ। विंटर के स्टार्ट में बनाती हूँ और एंड तक के मतलब मेरा ख़त्म हो जाता है, मैं यूज़ करती रहती हूँ। अगर मेरे बच्चे नहीं भी बीमार होते तो फिर भी मैं यूज़ करती हूँ, क्योंकि खुश्की बहुत होती है, ड्राइनेस बहुत होती है सर्दी में। ऑयल का वैसे भी इस्तेमाल करना चाहिए, तो मैं इसी तरीके से ही ऑयल इस्तेमाल कर लेती हूँ, मालिश करती हूँ अपने बच्चों की, तो इसी तरीके से ये ऑयल मेरा विंटर्स निकल जाता है। अब मेरी सेकंड रेमेडी जो है वो मैं आपके साथ शेयर करूंगी। वो सेकंड रेमेडी ये है कि मैं अजवाइन ले लें, आप जितनी आपको चाहिए हो उतनी अजवाइन ले लें और इसको तवे पे बगैर ऑयल वगैरह के या पानी के आप अजवाइन तवे पे भून लें। हल्की सी ये लाल हो जाएगी, हल्की सी गुलाबी हो और इसकी खुशबू निकलने लगे, इसकी खुशबू आने लगे, तो आप इसको तवे पे से उतार लें और इसको ग्राइंडर में मिक्स कर लें या फिर इसको पीस लें। पीसने के बाद आप इसको आप कैसे इस्तेमाल करेंगे। अगर कोई बड़ा खा रहा है ये अजवाइन वाला तो इसमें 1 टेबल स्पून हनी लेगा और इसमें 1/2 टीस्पून आप अजवाइन डाल के और मिक्स करके आप खा लेंगे। उसमें से पानी वगैरह आपने नहीं पीना। कोशिश यही करनी है कि आप इसको रात में इस्तेमाल करें और खा के सो जाएं कि इसका जायका आपके मुंह में रहे।
और सुबह आप इसको निहार मुँह भी नाश्ते के बाद सॉरी निहार मुँह नहीं, आप इसको नाश्ते के बाद इस्तेमाल कर सकते हैं। नाश्ते के बाद आप इसको इस्तेमाल करें और कुछ ना खाएं थोड़ी देर तक, तो इससे बहुत फ़र्क पड़ेगा। ज़ुकाम, नाक नहीं बहेगी और ज़ुकाम नहीं होगा, गले में दर्द, गले में गुठली वगैरह कुछ नहीं होगा। और अगर कोई छोटे बच्चे को इस्तेमाल करवा रहे हैं हम, तो उसमें 1 टीस्पून आप हनी लेंगे और उसमें 2 चुटकियाँ आप अजवाइन की डालेंगे और उसको मिक्स करके आप बच्चे को खिला देंगे। इससे बच्चे को उल्टी भी नहीं होगी, खट्टा और कड़वा भी नहीं लगेगा और वो आराम से खा लेगा। और ये जैसे मैंने बताया इसको खाने का तरीका कि रात में खिलाएं, तो आप इस बच्चों को भी रात में ही दें और सुबह भी दें, 2 टाइम दें। इससे देखिएगा आपके बच्चे बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इन्फॉर्मेशन वीडियो थी और आपको बहुत अच्छी लगी होगी यकीनन। तो जाने से पहले मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन को दबाना तो बिल्कुल मत भूलिएगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। बी हेल्दी, बी स्ट्रांग, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।